सबने मना किया, सर्विस सेंटर ने भी, लोकल दुकानों ने भी। बोले ये फोन अब नहीं बनेगा, लेकिन भाई ने हार नहीं मानी। हमारी वीडियो देखी, कॉल किया और सीधा कुरियर कर दिया फोन। फोन डेड था, चार्जिंग जीरो, प्रोसेसर की आईसी जमी हुई थी। हमने शील्ड निकाली, प्रोसेसर उतारा, बॉलिंग की, सब कुछ साफ किया और धीरे धीरे एक एक सांस देकर फोन को जिंदा किया। और आज अगर आपका भी कोई फोन उम्मीद छोड़ चुका है तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर कॉल करो। वही फोन जो कोई बना नहीं सका, ऑन हो चुका है। कस्टमर की खुशी हमारे लिए सबसे बड़ी जीत है। और हाँ, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। सबने मना किया।